राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। और यहाँ पर चटनी बना रहे हैं। अदरक को पीस लिया है, उसको थोड़ा सा तेल डाल के, और इसको डिटेल में ही दिखा रहे हैं क्योंकि ट्राइपॉड है नहीं, हाथ से ही बनाना पड़ रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा दिखा रहे हैं। इसको हल्का सा भून लेंगे, जो अदरक है इसको भून लेंगे। उसके बाद में इसमें जो भी डालना है, ये किशमिश डाल देंगे, इसी टाइम पे डाल देंगे। ये चटनी बन रही है अदरक की। और इसके बाद में ये हमने जो गरी का बुरादा होता है, जो कसी हुई गरी आती है, उसको मंगाया था, वो डाल देंगे क्योंकि पिताजी खा नहीं पाते हैं। ऐसे काट के डालेंगे तो उनको खाने में दिक्कत होती है, इसलिए हमने ऐसे ही डाल दी है। और इसके बाद में हमने बादाम ली थी, उसको 2 टुकड़े करके, और सारी बादाम ऐसे ही डाल देंगे। उसके बाद में डालेंगे गुड़, और जितनी अदरक है भून के जितनी बची है उतनी ही गुड़ डाल दें अंदाज के। और देखिए चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी अच्छी बनी। लोग ने ना हमें परेशान कर लिया है। हाँ, बच्चे मिलके इतना परेशान कर रहे हैं, इतना पटाए दे रहे हैं कि ये नहीं हुआ चाहिए, वो नहीं चाहिए, वो चाहिए। अब क्या क्या लेके आओगी बताओ? हम लोग अपने 50-50 रुपए में बहुत सारी चीजें खरीद लाएंगे खाने के लिए। कौन सी सारी? पहले और थोड़े रुपए बचा के पहले मुंह दिखाओ अपना। तुम्हारा मुंह कहाँ है? ये मुंह देखो, ये देखो चिपकी पड़ी है। इतना परेशान कर लिया इसने कि इसको खाना है, इसको खाना है, तुच्छ खाना। देखो सारे बच्चे लोग मिलके जाएंगे, क्या क्या खा के आओगे? सोचेंगे वही दुकान है। सोचेंगे। कितने लोग हो? 5 लोग जी। तो तुम्हें 200 रुपए। 200 नहीं क्या हम 200 ही देंगे। 250 नहीं, 250 प्लीज। तुम लोग ने हमें पका लिया। दिन भर बस पैसे की मांग हो रही है। हाँ प्लीज, मुँह देखो, प्लीज दे दो। नहीं प्लीज कर पाओगी? नहीं, 50 रुपए दे दो। नहीं, बेईमानी कर पाओगी? अच्छा बस 50 रुपए। नहीं, अब इतने में ही ले जाओ। बस 50। इतना ही ले जाओ, जल्दी चलो, निकलो जल्दी, निकलो जल्दी निकलो। लेकिन हाँ वो गीले हैं। क्या लेने जा रहे हो? मेहनत के बाद 200 रुपए। बड़ी मेहनत, जैसे लग रहा है कि जैसे कहाँ से लिए हैं। 400 रुपए में अब सिर्फ 4 बच्चों का हिस्सा हो सकता है। अब धीरे चाहिए तो बाबू पहनते हैं, योन जी पहनते हैं, एक बच्चा नहीं ले सकते। मैं बेटा बाबू चलो अपना मुंह धुल लो थोड़ा सा, चलो। राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। बच्चे जा रहे थे, वही दिखा रहे थे। बच्चे जा रहे हैं लेने, उसका क्या नाम, कुछ खाने के लिए। मांगते तो दिन भर हैं, लेकिन दिन भर देना बच्चों को ठीक नहीं होता, तो इसलिए अभी जा रहे हैं कुछ खाने के लिए लेने। और इन लोगों को ना घर का खाना अच्छा नहीं लगता, कितना भी वो करो, कितना भी हो, लेकिन ये परेशान करते रहते हैं। तो पापा से बोले तो उन्होंने कहा चलो दे दो। तो फिर अभी ये लोग खा पी के आएंगे और हम बनाएंगे सब्जी रोटी। इतने टाइम सब्जी रोटी ही बनाएंगे। चावल वावल तो रात में हम लोग खाते नहीं हैं, तो सब्जी रोटी बना लेंगे। और उसके हाँ, वो बनाई थी अदरक की चटनी, कल बनाई थी, तो उसी को आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। अदरक की चटनी कैसे बनाते हैं, और फायदा भी बहुत करती है। बाबू भी ज़्यादा, बाबू थोड़ा सा ना मुँह धुल लो चल के। इतना एक चिड़िया वो गेंद खेली है तो इसलिए मुँह गंदा सा हो गया। चलो थोड़ा सा तेल लगा के खींच दें तो फिर
बाबू का भाई बर्थडे भी है, बाबू का भी है, रिद्धि का भी है। रिद्धि का है 23 को और बाबू का है 14 को। और कम्बल ये पड़ा है, ठंडा, अंदर ठंडा लग रहा था और आज बाहर धूप लग रही थी। बाहर एकदम जैसे वो एकदम गर्मी लगने लगती और अंदर लेट तो आके तो एकदम हाथ पैर ठंडे, तो ऐसे ओढ़ के लेटी थी कंबल। और भाई बाबू का बर्थडे अच्छे से मनाएंगे। बाबू का 14 को होगा, 23 फरवरी को रिद्धि का होगा। तो रिद्धि का देखते हैं रिद्धि का क्या करते हैं। रिद्धि का हम सोच रहे हैं कि जैसे खाना वो सब्जी बना लेंगे घर पे और बाहर जाके बाहर हम लोग सब लोग जाएंगे, वहीं खा पी के आएंगे। अरे बाबू हमारा मोबाइल गिर जाएगा ना, ट्राइपॉड वो ऐसा है। तो यही हम सोच रहे हैं। और बच्चों को पता है कितनी खुशी होती है, साल भर यही इंतजार करते हैं कि कब आएगा हमारा जन्मदिन, कब आएगा, किस दिन आएगा। तो ये इंतजार में लगे रहते हैं। जब आता है तो बड़ी खुशी होती है इनको। तो इसलिए 4 बर्थडे होते हैं हमारे, एक गन्नू जी का होता है और सेजल का, रिद्धि का। तो अभी 2 सर्दियों में होते हैं, फरवरी में, और 2 होते हैं जुलाई में। 14 जुलाई को होता है गन्नू जी का और सेजल का होता है 31 जुलाई को, और रिद्धि का 23 फरवरी को। और बाबू का तिथि के हिसाब से करते हैं तो फरवरी में ही पड़ता है, लेकिन बाबू का आगे पीछे थोड़ा सा हो जाता है। तो इसलिए बाबू का बर्थडे, तो वही रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की। जो अदरक की चटनी, अगर खांसी आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे गले में खराश है, सर्दी हो गई है, तो उसके लिए बहुत ही फायदा करती है। 1 चम्मच, लेकिन उसको पानी के साथ नहीं लेना है, दूध के साथ लेना है। पानी के साथ अगर लेते हैं तो हो सकता है खांसी थोड़ी सी बढ़ जाए, तो दूध के साथ 1 गिलास, आधा गिलास जो भी होता है, तो दूध और उसके साथ में 1-2 चम्मच ये जो चटनी बनाई है इसको खा सकते हैं। इसमें बहुत ही कम मात्रा में ऑयल का इस्तेमाल हुआ है, तो इसलिए ये बहुत ही फायदेमंद है गर्मियों में। और ऑयल भी जो सरसों का तेल होता है वो गर्म होता है, तो इसलिए सरसों के तेल का भी यूज किया है। तो फिर चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत। कौन लड़ाई कर रहा है ये? इससे भी पूछा गया था तुम्हें 20 का चाहिए कि नहीं। हाँ। उसने मना कर दिया, टिक्की ले ली। फिर उसमें क्या कह रहा, मेरे रुपए बचे, मुझे रुपए दो। क्या रुपए से लेना? हाँ? जो सेजल दीदी ने खाया वो सबने खाया। हाँ, सबको मिला। तो सबको हो गया 200 रुपए में? हाँ सबको क्या, थोड़े रुपए बचे भी हैं। 50 रुपए चाचा ने दिए थे। अब बुआ जो दे गई थी वो सारे खत्म कर लिए तुमने रिद्धि? क्या बुआ दे गई थी, सारे खत्म कर लिए रुपए? वो नहीं खत्म किए। चाचा 50 रुपए चाचा से लिए मम्मी। ओम जी तुम्हें कुछ मिला? 250 रुपए में हुआ। 250 ले गए थे? हाँ, 50 हम लोग पीट के आए। हाँ, इतनी तुम्हारी औकात। हम लोग को 4 चम्मच दिए, एक और मांगा दिया ही नहीं। उसमें मम्मी